अक्सर घर में किसी ना किसी को तो बुखार हो ही जाता है, तो इसके लिए हमारे को पहले से ही घर पे 4-5 चीज़ें ये हमारे पास अवेलेबल होनी चाहिए। जैसे आपके पास में चिरायता, खस, गिलोय, सूंठी, पाठा और सुगंधबाला, ये आपको किसी भी पंसारी के पास मिल जाएंगे और आप इनको लेके बराबर बराबर मात्रा में मिला के और 50 ml के करीब में इसका काढ़ा बना के सुबह शाम पिए। आप 2 से 3 डोज लेंगे तो आपको आने वाले जो प्रॉब्लम्स है उनसे छुटकारा मिल जाएगा और आपका बुखार भी बड़ी जल्दी रिकवर हो जाता है। पैरास्टामोल से ज़्यादा इफेक्टिव है ये।